चमंगलियो रे चटवा टिकवा किया न अनलर अरे बाली उमरिया रे चटवा टिकवा किया न अनलर अरे बाली उमरिया रे चटवा टिकवा किया न अनलर। बिहार सिर्फ एक राज्य नहीं, ये एक संवेदना है, एक संस्कृति है जो गीतों में बहती है, धुनों में गूंजती है और भावनाओं में झलकती है। यहाँ की मिट्टी सिर्फ फसल नहीं उगाती या लोकगीत उगाती है। कभी सोहर में जन्म की खुशी गूंजती है तो कभी बिरह में जुदाई की पीड़ा। सावन में कजरी की तान छिड़ती है तो चैत में चैती की रागिनी दिल को छू जाती है। इन गीतों में न कोई ऑर्केस्ट्रा होता है न स्टूडियो, लेकिन हर सुर में आत्मा बसती है, हर थाप में परंपरा की धड़कन है। ये गीत किताबों में नहीं मिलते, ये मिलते हैं गांव की चौपालों में, पनघट के हंसी में, खेतों की पगडंडियों में और एक माँ के लोरी में। आइए आज सुनते हैं बिहार के उन लोकगीतों की कहानी जो पीढ़ियों से पीढ़ियों तक सिर्फ गाए नहीं गए बल्कि जिए गए हैं। जब किसी घर में नन्हा मेहमान आता है तो सिर्फ एक बच्चा जन्म नहीं लेता, एक उत्सव जन्म लेता है, एक परंपरा जीवित होती है। और बिहार में इस खुशी को मनाने का सबसे पवित्र तरीका है सोहर। सोहर केवल गीत नहीं, ये एक माँ की कोख से निकली पहली पुकार है। ये उस दादी की आंखों का आंसू है जो कहती है हमारे कुल में फिर से चिराग जला। ये उस गांव की औरतों की सामूहिक मुस्कान है जो ढोलक की थाप पर गीत गाते हुए आंगन में नाच उठती हैं। इन गीतों में सिर्फ भगवान के अवतार की बधाई नहीं होती, बल्कि सामाजिक भावनाओं की झलक होती है। पुत्र रत्न की कामना, माँ की पीड़ा, सास की खुशी और परिवार की प्रतिष्ठा। हर जाति, हर समुदाय का अपना सोहर है। कहीं राम के जन्म की बधाई तो कहीं कृष्ण की बाल लीलाओं का चित्रण, लेकिन भावना एक ही है, नवजीवन का स्वागत। सोहर गाते हुए औरतें बच्चे के उज्जवल भविष्य की कामना करती हैं, बुरी नजरों से रक्षा की प्रार्थना करती हैं और देवी देवताओं को धन्यवाद देती हैं। यह गीत पीढ़ियों से चलती आ रही उस परंपरा की कड़ी है जो न कभी टूटी न मिटी, और शायद इसी वजह से जब भी कहीं बिहार की मिट्टी पर नवजात की किलकारी गूंजती है तो पीछे से एक आवाज आती है, सोहर की। जब आकाश में काले बादल घिरते हैं और धरती की प्यास पहली बूंद से बूझती है, तब बिहार की हवा में एक खास धुन तैरने लगती है, एक ऐसी धुन जो सीधे दिल को छू जाती है। वो है कजरी। कजरी बिहार और पूर्वांचल का एक प्रमुख गीत है जिसे विशेष रूप से सावन के महीने में गाया जाता है। जब आसमान बादलों से भर जाता है, खेत हरियाली से सज जाते हैं और गांव की स्त्रियां अपने आंगन में झूले डाल देती है। लेकिन सावन सिर्फ हरियाली का नहीं होता है, यह विरह और प्रतीक्षा का महीना भी होता है। कजरी गीतों में स्त्रियां उस दर्द को गाती हैं जब उनके प्रियजन उनसे दूर किसी शहर में या काम पर होते हैं। इसे झूला गीत भी कहा जाता है क्योंकि स्त्रियां अक्सर झूले पर बैठकर इसे समूह में गाती हैं। झिर झिर बुनिया हो,
सिया दुल्हनिया पड़ेला झेर झेर बुनिया। कहवा के सिया दुल्हनिया पड़ेला झेर झेर बुनिया। जब जीवन दो हिस्सों में बट जाए, एक वो जो गांव की मिट्टी में रह गया और दूसरा वो जो शहर की चकाचौंध में खो गया, तब दोनों के बीच जो खालीपन जन्म लेता है उसी का नाम है बिरहा। बिरहा यानी बिछड़ने की पीड़ा का वो गीत जो न कागज पर लिखा जाता है न गले से गाया जाता है। ये तो दिल की आग में पकता है और आत्मा से निकलता है। बिहार और पूर्वांचल के गांव में जब कोई जवान बेटा रोजगार की तलाश में शहर निकलता है या कोई पिया परदेश चला जाता है, तो पीछे छूट जाती है सिर्फ एक आवाज, बिरहा की। ये वो सुर हैं जो एक माँ की सूनी चौखट से निकलता है, एक पत्नी की सूनी मांग से बहता है और एक बेटे की खाली खाट पर सोता है। बिरहा में प्रेम है लेकिन वो अधूरा है। बिरहा में वादा है लेकिन टूटा हुआ। इसमें ना मिलन की खुशी है ना भविष्य की उम्मीद, बस एक इंतज़ार, लंबा, ठहरा हुआ, बेचैन कर देने वाला इंतज़ार। गांव की गलियों में जब ढोलक की धीमी थाप पर कोई बिरहा गाता है तो ऐसा लगता है मानो पूरी रात रो रही है और हर तारे में किसी की तड़प छिपी है। बिरहा सिर्फ एक गीत नहीं, अब बिहार के हर उस दिल की कहानी है जो किसी अपने को खो चुका है। देशवा के लजिया बबुआ तोहरे ही हथवा की बचाई होले तना, तू बचाई होले तना। भारत माता के चरवा तू बचाई होले तना, भारत माता के चरवा तू बचाई होले तना। वो समय था जब न प्यार आसान था ना जीवन, जब गरीबी, भूखमरी और जात पात की जंजीरें इंसान को तोड़ देती थी। तब भी कुछ कहानियाँ ऐसी होती थी जो टूट कर भी अमर हो जाती थी। ऐसी ही एक लोक गाथा है जाट जटिन की। बिहार और मिथिला की धरती पर जब भी प्रेम और संघर्ष की मिसाल दी जाती है तो जाट और उसकी पत्नी जटिन का नाम सबसे पहले लिया जाता है। जाट एक साधारण किसान जो दिन भर खेतों में मेहनत करता, और जटिन उसकी पत्नी। गरीबी ने दोनों को कभी चैन से जीने नहीं दिया, पेट की आग ने कभी सुकून नहीं दिया, लेकिन प्यार वो था सच्चा, निर्मल और अडिग। जाट जटिन की कहानी सिर्फ प्रेम की कहानी नहीं, बलिदान की है। यह उस स्त्री की कहानी है जो अपने पति के बिना भी टूटती नहीं है। यह उस पुरुष की कहानी है जो पेट की आग बुझाने के लिए पसीना नहीं, अपना स्वाभिमान बहाता है। टिकबा जब जब मंगाले रे जटबा, टिकबा काहे न लाले रे। टिकबा जब जब मंगाले रे जटबा, टिकबा काहे न लाले रे। अरे बारी समैया रे जटबा, टिकबा काहे न लाले रे। अरे बारी समैया रे जटबा, टिकबा काहे न लाले रे। टिकबा, हाँ हाँ टिकबा। अरे टिकबा जब जब ले ऐनी जटनिया, टिकबा काहे न पहन ले गे। टिकबा जब जब ले ऐनी जटनिया, टिकबा काहे न पहन ले गे। अरे बारी उमरिया जटनिया, नहिरा काहे गमौले गे। अरे बारी उमरिया जटनिया, नहिरा काहे गमौले गे। जब अंधकार घना हो और डर आसपास मंडराता हो, तब बिहार की बेटियां सिर पर अग्नि लिए मैदान में उतरती हैं। हाँ, आप सही सुन रहे हैं, सिर पर जलता हुआ दीप और आंखों में माँ दुर्गा पर अटूट आस्था। यही है झिझिया, एक ऐसी लोक नृत्य जो सिर्फ मनोरंजन नहीं बल्कि आत्मा की पुकार है और देवी की आराधना है। नवरात्र शुरू होते ही जब पूरा गांव माँ दुर्गा के चरणों में झुकता है, तब पूर्वी बिहार और मिथिला की बेटियां सजती हैं, रंग बिरंगे घाघरा चोली पहनकर, माथे पर सिंदूर टीका और सिर पर रखा होता है मिट्टी का घड़ा।
जिसमें जलता होता है अग्नि से भरा दीपक। वो अंधेरी रातों में टोली बनाकर निकलती हैं, नाचती हैं, गाती हैं और माँ से प्रार्थना करती हैं गांव की रक्षा के लिए, फसलों की रक्षा के लिए, अपने भाई, पिता और पूरे परिवार की रक्षा के लिए। जिजिया सिर्फ एक परंपरा नहीं, ये एक स्त्री की शक्ति का उत्सव है। सिर पर जलता दीपक सिर्फ प्रकाश नहीं देता, वो संकेत है कि जब स्त्रियां जागती हैं तो अंधकार टिक नहीं सकता। जब वे माँ दुर्गा की तरह युद्ध करती हैं तो राक्षसों की हार तय होती है। जाई छी जंगल में मैया सो विनती करब रे, झिझिया खेलाई छी मैया के गोर लागब रे। जाई छी जंगल में मैया सो विनती करब रे, जाई छी जंगल में। तोहरे भरोसे मोर मामा झिझिया बनले हो, मोर मामा झिझिया बनले हो, मोर मामा झिझिया पर होलियो देसा रे आधवा हम धनी झिझिया खेलाई छी हो, मोर मामा झिझिया पर होलियो देसा रे आधवा हम धनी झिझिया खेलाई छी हो। जब प्रेम किसी पोटली में बांधकर परदेश निकल जाए और पीछे रह जाए सिर्फ इंतजार, आंसू और उम्मीद, तब वो गीत जन्म लेता है। वही है विदेसिया। यह गीत नहीं, यह एक गांव की सुनी रातों की पुकार है, एक स्त्री की टूटी हुई चूड़ियों की खनक है और एक गुमसुम चौखट की खामोश गवाही। विदेसिया बिहार का वो लोकगीत है जो उन प्रवासी मजदूरों की पीड़ा को गाता है जो पेट के लिए, परिवार के लिए, सपनों के लिए गांव छोड़कर परदेश चले जाते हैं और पीछे रह जाती है माँ, पत्नी, बहन और उनका अंतहीन इंतजार। विदेशिया लोकगीतों में केवल प्रेम नहीं, एक सामाजिक त्रासदी भी छिपी है। यह उस दौर की कहानी है जब जमींदारी, गरीबी और बेरोजगारी ने बिहार के पुरुषों को कोलकाता, बम्बई और बनारस जैसे शहरों की ओर ढकेल दिया और स्त्रियों को छोड़ दिया अकेली, असुरक्षित और भावनात्मक रूप से सुनी। सजनी अपियावा कोइले काला काटावा रे सजनी, पियावा कोइले काला काटावा रे सजनी, अपियावा कोइले काला काटावा रे सजनी, पियावा कोइले काला काटावा रे सजनी, अपियावा कोइले काला काटावा रे सजनी, पियावा कोइले काला काटावा रे सजनी। अरे पूरी दी होले पति पत्नी नातावा रे सजनी, पूरी दी होले पति पत्नी नातावा रे सजनी, अग्नि भीतरे परातावा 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 रे सजनी। बिहार के लोकगीत ये सिर्फ संगीत नहीं है, ये हमारी सभ्यता की जीवित धड़कनें हैं। ये गीत खेतों में उगते हैं, चौपालों में गूंजते हैं और दिल में बसते हैं। कभी सोहर बनकर जीवन के आगमन का स्वागत करते हैं, कभी बिरहा बनकर जुदाई का गम सुनाते हैं, कभी कजरी बनकर सावन की फुहार में भीगते हैं, तो कभी जिजिया बनकर शक्ति और आस्था की दीप जलाते हैं। हर लोकगीत एक कहानी है, हर सुर
एक भावना और हर बोल उस मिट्टी की पहचान जो संघर्ष में भी मुस्कुराना जानती है। आज जब दुनिया डिजिटल हो रही है, मशीनें सुर पैदा कर रही हैं, तब बिहार के लोकगीत अब भी दिल से निकलते हैं। इन गीतों में कोई मिलावट नहीं है, ना कोई दिखावा, बस एक सच्चाई है जो पीढ़ियों से गूंजती आ रही है और आगे भी गूंजती रहेगी। क्योंकि जब जब कोई बिहारी अपने मिट्टी को याद करेगा, उसकी जुबान पर सबसे पहले यही गीत होंगी, यही सुर होंगे, यही लोकगीत होगी। लोकगीत है तो बिहार है, और बिहार है तो भावनाएं अमर है।